अस्सलामुअलैकुम। आज की एक नई वीडियो के साथ आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि ये हमारे पास जो आयरन है इसका हैंडल जो है ये टूट गया है और अभी जो है इसका हैंडल को रिपेयरिंग करने का आपको तरीका बताते हैं। ये देखें, बहुत ही आसान और इजी तरीका है। इसका हैंडल को आप अपने घर पे ख़ुद भी चेंज कर सकते हैं। हैंडल को रिपेयरिंग करने का तरीका बहुत ही आसान है। आपने इसकी वायर वगैरह को आपने खोल देना है और उसके बाद आपने इसका ये जो स्क्रू वगैरह हैं आपने इन दोनों साइडों से इसके हैंडल के बॉडी के साथ जो लगते हैं इनको आपने खोल देना है। और उसके बाद फिर जो है आपको हैंडल को रिपेयरिंग करने का तरीका बताते हैं कि इसको आपने किस तरह रिपेयरिंग करना है। ये देखें, ये हैंडल जो है ये बिल्कुल टूट गया है, जिस वजह से ये अभी ख़राब हो गया, काम नहीं कर रहा। इसकी जगह पे हमारे पास ये जो है हमने मार्केट से लाया है डायमंड कंपनी का ये जो हैंडल है। आपने इस तरह के हैंडल आप घर पे खुद किस तरह लगा सकते हैं। वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो के एंड तक लाजमी देखना। आपको मुकम्मल तरीका इस वीडियो में बताएंगे कि हैंडल को आप अपने घर पर ख़ुद किस तरह रिपेयरिंग कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान और इजी तरीका है। इसके अंदर ये देखें, स्क्रू रबड़ वगैरह सारा कुछ इसके अंदर लगा हुआ है। और उसके बाद आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है हैंडल चेंज करते वक्त। अगर इस चीज़ का अपना ख्याल नहीं किया तो फिर आपकी जो आयरन है ये ना ही गर्म होगी ना ही ये काम करेगी। उसके लिए आपने ये जो सिलाई है आपने सिलाई को इस जगह पर रखना है और उसके बाद आपने इस तरह इसके ऊपर इसको बराबर कर देना है। और उसके बाद ये जो आपको सुराख नज़र आ रहा है इस सुराख के अंदर इस सिलाई को लगाना है। इस चीज़ का आपने बहुत ख़ास ख्याल रखना है। अगर ये नहीं लगाओगे तो फिर आपकी जो आयरन है ये काम नहीं करेगी। आपने इस तरह इसको देख के बराबर करके उसके बाद आपने इस तरह इसको लगा देना है। ये देखें, और उसके बाद ऊपर से इसकी ये पतरी को हटा देना है और उसके बाद इसके आपने पेच जो है इनको लगा के उसके बाद आपने इसको अच्छे तरीके से ऊपर से टाइट कर देना है। बहुत ही आसान और इजी तरीका है। इस तरह हैंडल अगर आपके घर पे टूट जाए या ख़राब हो जाए तो आप ख़ुद भी आप अपने घर पे इसको चेंज कर सकते हैं। आपने इस तरह पहले छोटे पेचकस के साथ इसको टाइट करना है और उसके बाद आपने इसको बड़ा पेचकस लगा के उसके साथ आपने इसको फुल टाइट कर देना है, ये ताकि ये दोबारा से ख़राब भी ना हो, ना ही ये आपका आयरन दोबारा से ये टूटेगा, ना ही ये ख़राब होगा। इसको आपने फुल टाइट कर देना है और उसके बाद इतने इसकी वायर का कनेक्शन कर देना है। खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। नेक्स्ट वीडियो की इंतज़ार करना और कमेंट में ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी।